जल्दी जल्दी हो चलाओ रे ललुआ। होम यहाँ का स्ट्रिक्ट सुपरवाइजर हूँ। कोम के वक्त अगर टाइम पोस्ट किया ना, ओधा पैसा कोट लूंगी। शाम तो के वाला दीवार कंप्लीट हो जाना चाहिए, समझा? काम के वक्त हमारा माथा खराब मत करिए ममता दीदी। हम हूँ एक नंबर राजमिस्त्री फ्रॉम पटना। हमरे सामने से निकल जाइए पहली फुर्सत में दीदी, नहीं तो घट जाएगा कोई दुर्घटना। और तू हमरा मुंह काहे ताक रहा है रे पलटू? जल्दी हमको मसाला पास कर, नहीं तो इसी दीवार में तोहरा के चुनवा दूंगा रे